कोई अपना नहीं। कुरान कहता है ला तंसा नसीबका मिनद दुनिया, दुनिया से अपने नसीब का मत भूलो। कफन के सिवा कुछ नहीं लेकर के जाओगे। जिस दिन सैयदा फातिमा ज़हरा का विसाल हुआ था, उस दिन मौला अली ने रोते हुए कहा था, आज मुझे यकीन है, पहले से बात यकीन की थी लेकिन रोते हुए कहते आज मुझे यकीन हो गया कि दुनिया में अल्लाह के सिवा कोई अपना नहीं। सैयदा फातिमा के विसाल के दिन ये तारीखी जुमला का था। क्यों? लोगों ने कहा क्यों? फरमाते हैं एक बार फातिमा कहता था तो 3 बार लब्बैक कहते हुए दौड़ती आती थी। अब 3-3 बार आवाज देता हूं लेकिन कोई जवाब नहीं देती।